कस्टमर की कंप्लेन ये है कि हमारे वॉशिंग मशीन में से पानी नहीं निकल रहा। तो आप देख सकते हो ये ड्रेन सेट हमने बाहर निकाल रखा है, फिर भी पानी इकट्ठा है इसके अंदर। तो ये जाली खोलनी है, आपको निकालनी है, पेचकस से निकल जाएगी। और इसके अंदर कचरा फंसा पड़ा है। तो ये हमने पुश कराना अंदर की तरफ, तो सारा पानी निकलने लगा, होल खुल गया इसका। यही प्रॉब्लम थी। ये प्रॉब्लम बार बार आ सकती है, तो हार्पिक वगैरह से महीने में एक बार धो लिया करो इसे, अच्छे से क्लीन कर लोगे तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। बाकी आप अपनी एडवाइस कमेंट करके हमें बता सकते हो। वीडियो इन्फॉर्मेशन वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन बताई गई है अच्छी लगे तो एक लाइक करके बता देना।